हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम डॉक्टर हदीद है और मैं एक प्रैक्टिसिंग होम्योपैथिक डॉक्टर हूं। और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूं जॉ लॉक के बारे में, जिसे हम टीएमजे भी कहते हैं, टेम्पोरो मैंडिबुलर जॉइंट फंक्शन कहते हैं, जिसमें आपका जबड़ा जाम हो जाता है। अक्सर सर्दियों में ये बहुत ज़्यादा कॉमन होता है, जिसमें आपका जबड़ा जो होता है, ये आपका जॉ होता है, ये जाम हो जाता है, खुलता नहीं है। आप खाना नहीं खा पाते, खाने को चिबा नहीं पाते, बात नहीं कर पाते, ठीक से सांस नहीं ले पाते। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको जॉ लॉक हो जाए, अगर आपको टीएमजे हो जाए, अगर आपका जबड़ा जाम हो जाए, तो आपको किस तरीके से अपना ट्रीटमेंट करना चाहिए, किस तरीके से होम्योपैथिक मेडिसिन आपकी हेल्प कर सकती है इस प्रॉब्लम को क्योर करने में, और इसके लिए कौन सी एक्सरसाइज आपको करनी चाहिए। तो ये एक टीएमजे अवेयरनेस वीडियो है। तो बात करते हैं जॉ लॉक के बारे में, और वीडियो को लाजमी एंड तक देखना। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाइए, ताकि मेरे आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और उसको देख के आप हेल्दी रह सकें। बात करते हैं टीएमजे के बारे में। जॉ लॉक में होता क्या है कि हमारे यहाँ पे जॉइंट्स होते हैं। एक सर्टेन एज के बाद आप अक्सर देखते हो कि लोगों को जॉइंट्स पेन होना स्टार्ट हो जाता है, घुटनों में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। इसी तरह यहाँ के भी जॉइंट्स में वीकनेस आ जाती है, तो जिसकी वजह से जॉइंट थोड़ा बहुत डिसलोकेट हो जाता है, अपनी जगह छोड़ देता है। तो फिर आपको ये पूरा जॉ में जो है वो दर्द हो जाता है, आपका जॉ लॉक हो जाता है, आप मुंह खोल नहीं पाते, बात नहीं कर पाते, खाना नहीं खा पाते, बहुत ज़्यादा पेन होता है। यहाँ के मूवमेंट से ही बहुत ज़्यादा पेन स्टार्ट हो जाता है। और कभी कभार जब आप एक सर्टेन एज में बात करते हो, सर्टेन स्टाइल में बात करते हो, चिबाते हो, तो ये वापस ऊपर चला जाता है और दर्द ठीक हो जाता है। और कभी कभार अचानक से चिबाते चिबाते, बात करते करते या जमाई लेते लेते अचानक से इतना दर्द होता है और आपको 2 दिन तक, 3 दिन तक दर्द रहता है। और कभी दर्द ठीक हो जाता है तो बिल्कुल आपको पता ही नहीं चलता कि कभी यहाँ पे दर्द भी होता था। तो ये जॉ लॉक एक ऑन एंड ऑफ कंडीशन रहती है कुछ लोगों के लिए, और कुछ लोगों को जॉ लॉक सिर्फ सर्दियों में स्टार्ट होता है, पूरा सर्दी उनको रहता है और गर्मियों में ठीक हो जाता है। और कुछ लोगों को सडनली बात करते करते स्टार्ट हो जाता है और फिर अचानक से खुद ब खुद ही ठीक भी हो जाता है। तो कभी कभार ये वीकनेस की वजह से होता है, हड्डियों की कमज़ोरी की वजह से होता है। जब आपको विटामिन डेफिशिएंसी हो जाती है, जब आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, तब भी हो सकता है। जब आपको आर फैक्टर होता है, तब भी हो सकता है। साथ साथ अक्सर हम अपना दांत निकलवाते हैं, डेंटिस्ट के पास जाते हैं, अपना दांत निकलवाते हैं, दांत रूट किनाल करवाते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो च्यूइंग स्टाइल होता है, खाना चिबाने का जो आपका स्टाइल होता है, वो चेंज हो जाता है। तो उसकी मूवमेंट्स, आपकी जॉ की मूवमेंट जब चेंज होती है, तो फिर यहाँ के जॉइंट्स में जो है वो चेंज आना शुरू होता है, और जिसकी वजह से आपका ये जॉ लॉक हो जाता है। मैंने क्या हुआ था कि आफ्टर माई स्कूल मेरा जो दांत है वो ख़राब हो गया था। मैंने उसको रूट किनाल कराया था, और रूट किनाल कराने के ऑलमोस्ट 1 महीने के बाद ही मुझे जॉ लॉक हो गया था। मेरा ये जब मैं सो के उठा था तो मेरा सुबह जो है ये जबड़ा खुलता ही नहीं था, जाम हो जाता था। तो मेरे लिए ब्रेकफास्ट करना बहुत ही मुश्किल होता था, बहुत ही ज़्यादा ये पेनफुल रहता था, और थोड़ी देर के बाद ठीक हो जाता। फिर क्या हुआ कि आफ्टर सर्टेन एज ये अचानक स्टार्ट हुआ और 3-4 दिन तक ठीक ही नहीं हुआ। तो फिर मैंने इसके बारे में पढ़ना शुरू किया और फिर अपना ट्रीटमेंट किया। तो जॉ लॉक में दांत की, जब आप दांत निकलवाते हो या फिर आपका मूवमेंट, चूइंग स्टाइल जब चेंज होता है, तब भी आपको जॉ लॉक हो सकता है। कुछ लोगों को विटामिन डेफिशिएंसी की वजह से जॉ लॉक हो जाता है, और कुछ लोगों को स्ट्रेस से भी जॉ लॉक हो जाता है। तो स्ट्रेस भी एक बहुत बड़ा फैक्टर हो सकता है जॉ लॉक के बारे में। बट मुझे जो हुआ था वो दांत निकलवाने की वजह से हुआ था, और मैंने अपनी प्रैक्टिस में देखा कि ज़्यादातर लोगों को जो जॉ लॉक होता है वो रिसेंटली दांत निकलवाने की वजह से ही होता है, या जिन्होंने दांत रूट किनाल करवाया होता है या निकलवाया होता है, जिसकी वजह से उनको जॉ लॉक हो जाता है। अब बात करने वाले हैं कि होम्योपैथिक मेडिसिन किस तरह आपकी हेल्प कर सकती है अगर आपको जॉ लॉक हो जाए तो उसमें 2 मेडिसिन हैं जो आपने इस्तेमाल करनी है। एक मेडिसिन है समफाइटम मदर टिंचर में, और जो दूसरी मेडिसिन है वो है हिकला लावा 30। हिकला लावा 30 की पोटेंसी में अपने इस्तेमाल करनी है, और समफाइटम जो है वो आपने मदर टिंचर में इस्तेमाल करनी है। तो ये 2 मेडिसिन आपने दिन में 4 टाइम इस्तेमाल करनी है, सुबह, दोपहर, शाम, रात। थोड़ा सा गुनगुना पानी लेके दोनों मेडिसिन के 10-10 ड्रॉप उसमें डाल के अपने पीने हैं, सुबह में, दोपहर में, शाम में और रात में। तो आप देखोगे कि आपका जॉ लॉक का प्रॉब्लम आहिस्ते से ठीक हो जाएगा, आपकी यहाँ की हड्डियाँ स्ट्रॉन्ग हो जाएंगी। खास तौर पे हिकला लावा, इससे हमारे जबड़े से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम आता है, होम्योपैथिक मेडिसिन में हिकला लावा इस पूरे एरिया के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। मुझे भी हिकला लावा से बहुत ज़्यादा आराम आया। तो ये 2 मेडिसिन का इस्तेमाल आप कर सकते हो, समफाइटम मदर टिंचर में और हिकला लावा 30। दोनों को एक जगह एक बॉटल में डाल लो और फिर इसको इस्तेमाल करो, या फिर अलग अलग बॉटल में रखें और दोनों में से 10-10 कतरे डाल के आपने पीने हैं, या फिर डायरेक्टली एक जगह करके 20 ड्रॉप्स डाल के आधे कप पानी में, गुनगुने पानी में आप इसको पी सकते हो, सुबह, दोपहर, शाम और रात। वीडियो के एंड पे मैं आपको बताने वाला हूँ एक एक्सरसाइज जो आपने लाजमी करनी है। वो एक्सरसाइज क्या है, यहाँ पे आपने इसको प्रेस करना है और यहाँ पे उसका मसाज करना है। ये जो जॉइंट है इसको प्रेस करें, इस जॉइंट को फील करें और इसको मसाज करें दोनों जगह पे।
यहाँ से भी मसाज करें, यहाँ से भी मसाज करें, इसको प्रेस करना है और फिर इसका मसाज करना है। एक ये एक्सरसाइज है। दूसरा एक्सरसाइज है, आपने इसको प्रेस करना है और मुंह को खोलने की कोशिश करनी है। अगर आपको जॉ लॉक हो जाए उस टाइम पे ये लाजमी आपने करना है कि आपने इसको दोनों तरफ से प्रेस करना है और मुंह खोलना और मुंह बंद करना है। तो जब आप प्रेस करके मुंह खोलेंगे तो आपको दर्द नहीं होगा, वरना बिना प्रेस करे अगर आपको जॉ लॉक हो जाए तो आप अपना मुंह खोल नहीं सकते, बहुत दर्द होता है। तो अगर आप इसको प्रेस करेंगे और प्रेस करके मुंह खोलेंगे तब आपको यहाँ पे दर्द नहीं होगा। और इस तरह आपने एक्सरसाइज करनी है, इसको प्रेस करके मुंह खोलना है, बंद करना है, खोलना है, बंद करना है और साथ साथ इसका मसाज भी करना है। और यहाँ पे आप कोई गर्म कपड़ा भी अप्लाई कर सकते हैं, गर्म कपड़ा रख के भी इसका मसाज कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और जॉ लॉक के पेशेंट्स को ये लाजमी करना चाहिए। तो मुझे भी इस दोनों टेक्निक से बहुत ज़्यादा आराम आया। आई एम रियली होपफुल कि अगर आपको TMJ है, जॉ लॉक है, तो ये वीडियो आपके लिए लाजमी फ़ायदेमंद होगी। तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाइए और कमेंट में मुझे बताइए कि वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।